एकदम थोड़ा थोड़ा आ रहा है बाबूजी। थोड़ा ज्यादा डालना पड़ेगा जेठा। कुप्पी को जरा जोर से थोड़ा दबा के करूंगा ना तो तेल निकलेगा शायद। एक मिनट। हाय गुड मॉर्निंग जेठा जी। बबीता जी उसके नीचे बड़े बड़े अक्षरों में 3 बार लिखा है आई लव यू, आई लव यू, आई लव यू। बढ़िया बाबूजी। हाँ, इससे हमारी जमीन भी नहीं बिकेगी और हमारे पैसे हमको मिल जाएंगे। हाँ अय्यर, इसे कहते हैं सांप भी मर जाएगा लाठी भी नहीं टूटेगी। अरे छोड़ो ना बियो सांप को। म्यूजिक। चाय बनाने के लिए आपके यहाँ पे मैं रुक जाती हूँ। मतलब ये बराबर। लेकिन बबीता जी आप क्या बन के यहाँ रुकेंगी? अरे ओए पोपू, वो बनने की क्या जरूरत है? और तुसी कह देना कि आप चाचा जी की बहू हो। I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. तो क्या वो मेरे इकलौते पिताजी? 2-3 होते तो समझ में आता है कि चलो एक गुम गए तो कोई बात नहीं, और 2 तो है। डोंट वरी मिल जाएंगे वो, इतना टेंशन मत लीजिए आप, कोई बात नहीं। अभी लेकिन क्या टेंशन तो होता है अभी। ओ बेटा वो मम्मी ऐसा आ जाएगी, चलेगा? ठीक है। ठीक है। ठीक है। ठीक हो ना तुम जेठालाल? जेठालाल तुम ठीक हो ना? कौन हो भाई? अरे भाई जेठालाल, तुम जेठालाल और मैं तुम्हारा खास दोस्त तारक मेहता। अरे सारा गोकुल काम खड़ा है, देखो मैं आत्माराम तुकाराम भिड़े। ये अय्यर बेटा मैं बाबूजी मैं पता कुछ याद नहीं आ रहा है भाई। किसी को देख के कुछ याद नहीं आ रहा। एक मिनट इधर देखो बबीता जी। ये बिना बिजली का वॉशिंग मशीन कैसे हिल सकता है? रूम में कुलंग करता ಇಲ್ಲಡು ಗುಣ ಪಾಚಿಡಿತಿ ಗಂಡುಡು ಚೆನ್ನ ಮಾರ ಹೊಚ್ಚಿಡಿ ಚಲೋ ಪೊಚ್ಚಿಡೆ ಏ ಹೋಗುತ್ತಿಕ ये सब क्या बोल रहे हो? मेरे को कुछ समझ में नहीं आता है। हाँ तो आप भी क्या बोले? मुझे भी कुछ समझ में नहीं आई यार भाई। जेब में था चिल्लर, साथ वाले किल्लर, काम करे कांड वाले, लाइफ बेड़ा थ्रिलर, घूमे फिरे बस्ती में दिन रात मस्ती में, फिर भी काम किया बेटा। गुड मॉर्निंग जेठा जी। गुड मॉर्निंग टप्पू। गुड मॉर्निंग आंटी। गुड मॉर्निंग आंटी। सॉरी टप्पू अभी बोला इसलिए गलती से मुंह से निकल गया। बबीता जी सॉरी है। सॉरी डार्लिंग, रात घनी ज्यादा होगी, सॉरी डार्लिंग, सॉरी डार्लिंग।